और क्या दिक्कत है आपको? तो सब मुझे ना गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है। क्यों? इसका कोई इलाज है? देखिए भाई साहब, इसका इलाज मेरे मेरे पास नहीं है। तो कैसे बन गया रे? पता करो इसका इलाज कहाँ? डॉक्टर की जगह बैठ गया तो सोचा थोड़ा पैसे कमा लूंगा, पर ये तो बड़ा मुश्किल काम है।